वीडियो में साउंड इफेक्ट कैसे डालें, हाउ टू एडिट साउंड इफेक्ट इन वीडियो। अगर आप एक वीडियो क्रिएटर है, अगर आप कॉमेडीज वीडियो या कोई भी वीडियो बनाते हो जिसमें आपको वीडियो में बीच में जो है कुछ जो है कॉमेडी फनी आवाज की या बहुत सारे साउंड इफेक्ट की आपको जरूरत पड़ती है, तो ये वीडियो आपके लिए शुरू से लेकर आखिर तक देखिए। बहुत ईजी तरीके से आपको बताया गया है कि आप वीडियो में किस तरह जो है साउंड इफेक्ट आप ऐड कर सकते हो। ऑडियो रिकॉर्डिंग रिलेटेड जो है जितनी जितनी जरूरत पड़ती है हर चीज की वीडियो हमने बना के रखी है। नीचे में प्लेलिस्ट का लिंक दिया है, जाके आप हर वीडियो देख लो, हर वीडियो आपके बहुत काम आएगा। तो चलिए बिना किसी देरी के वीडियो को स्टार्ट करते हैं। दोस्तों, जैसे कि आप देख पा रहे हैं कि मैं अपनी मोबाइल स्क्रीन में आ चुका हूं। अब आने के बाद आपको जो है ये ऐप आपको गूगल प्ले स्टोर से फ्री में डाउनलोड कर लेना है, जिसका लिंक मैं नीचे दे दूंगा, वहां से आप डाउनलोड कर लेना। तो अब मैं ये ऐप में खोल रहा हूं मैं। अब खोलने के बाद देखो, अगर आप कोई भी कॉमेडी वीडियो बनाते हो या कोई भी वीडियो बनाते हो और उसमें आपको साउंड इफेक्ट की ज़रूरत पड़ती है, या कोई भी इंस्टाग्राम, फेसबुक या कहीं पे भी अगर आप जो है अपना 20 सेकंड 30 सेकंड के लिए अपना जो ऑडियो बनाते हो या वीडियो बनाते हो, उसमें भी आपको जो है कुछ भी साउंड इफेक्ट की ज़रूरत पड़ती है, तो आप यहाँ से बहुत ही ईजिली, बहुत ही आसान तरीके से करते हो। देखो दोस्तों, ऐप खुलने के बाद आपके पास ऐसा ऑप्शन आ जाएगा, आपको स्क्रॉल करके नीचे में जाना और ऐड SFX में क्लिक करना है। और क्लिक करने के बाद आपके फ़ोन में जो भी ऑडियो फाइल रहेगा या वीडियो रहेगा, उसका ऑडियो यहाँ पे चला आएगा। अब ऑडियो आराम से आ जाएगा। अब आपको करना क्या है, देखो अब मैं आपको ठीक तरह से आपको समझ में आए, इस वजह से जो है मैं एक ब्लैंक ऑडियो लेता हूँ, ताकि आप हर एक साउंड इफेक्ट अच्छी तरह से सुन पाओ। अगर मैं किसी ऑडियो को ऊपर चला कर सुनाऊंगा तो आपको वो परफेक्ट आपको सुनाई नहीं देगा। तो ये मैं एक ब्लैंक ऑडियो ले रहा हूँ, ठीक है। ये पूरा ब्लैंक है, ये मैंने इसमें मैंने कुछ नहीं बोला, एकदम पूरा सिंपल जो है ब्लैंक मैंने ऑडियो रिकॉर्ड किया है। देखो मैं प्ले करके थोड़ा सा दिखा दे रहा हूँ। देखा, इसमें कुछ भी नहीं है। अब मान लो जैसे आपने कोई वाइन्स बनाया या कोई वीडियो बनाया या वीडियो का ऑडियो है, तो आप प्ले करो, प्ले करके सुन रहे हो। अब आपको यहाँ पॉज कर दो। अब आपको लग रहा है कि यहाँ पे मुझे कुछ इफेक्ट देना है, तो मैं जो है कुछ इफेक्ट आपको दिखा दे रहा हूँ। यहाँ पे देखो बहुत सारे इफेक्ट है, बहुत सारे इफेक्ट है। तो मान लो जैसे मैंने ये एक इफेक्ट प्रेस करता हूँ, पॉज कर देता हूँ। अब देखो, एक बार प्रेस करोगे तो स्टार्ट हो जाएगा, फिर एक बार प्रेस करोगे तो ऑफ हो जाएगा। उतना देर में जितना देर आप चाहते हो कि आपको वो इफेक्ट रहे। अब जैसे देखो मैं प्ले करके सुनाता हूँ आपको। अब देखो, अब यहाँ बीप का साउंड है। अब मैं बीप का साउंड देखो, अब यहाँ पे ये वाला, ठीक है। एक एक इफेक्ट मैं आपको फटाफट सुना दे रहा हूँ। फिर ये वाला, अब ये वाला, और जब तक मुझे चाहिए मैं प्रेस करूंगा, तो जब तक चाहिए ऑफ कर दूंगा, ठीक है। तो यहाँ पे देखो, किसी को डिलीट ऐसे आराम से ऐसा कर सकते हो, ठीक है। मान लो जो पसंद नहीं आ रहा, मान लो आपने गलत कर दिया या कोई साउंड इफेक्ट पसंद नहीं आ रहा, इसके ऊपर कुछ और लगाना चाहते हो, तो यहाँ पे मैंने डिलीट कर दिया। यानी कि दोस्तों ये बहुत ही ईजी है। यानी कि देखो आप जो है, यानी एक बार प्रेस करोगे तो वो इफेक्ट स्टार्ट हो जाएगा, फिर और एक बार उसी को प्रेस करोगे तो इफेक्ट बंद हो जाएगा। यानी इस वीडियो में जितना ड्यूरेशन में आपको इफेक्ट देना है, उतना ड्यूरेशन में करके आप इजीली जो है किसी भी ऑडियो में जो है साउंड इफेक्ट आप डाल सकते हो। और एक बहुत ही अच्छा कॉमेडी वाइन्स या कोई भी अगर आप बनाना चाहते हो, इंस्टाग्राम या किसी में भी स्टोरी डालना चाहते हो, तो बहुत अच्छी तरह से आप ये बना सकते हो, किसी भी चीज़ में यूज में ला सकते हो। एक से एक साउंड इफेक्ट है, और दोस्तों इसमें आपको कोई कॉपीराइट नहीं आएगा, ठीक है। इसमें घबराने की जरूरत नहीं है। और दोस्तों एक बार आपका पूरा हो जाने के बाद, मान लो अपने साउंड इफेक्ट्स आपने ऐड कर दिया है, अब ऐड करने के बाद आपको सेव कैसे करना है, ध्यान से देखो। यहाँ पे देखो ये वाला स्टार वाला जैसा ऑप्शन दिख रहा है, इसमें आपको क्लिक करना है। और जैसे क्लिक करोगे तो आपके पास पूछेगा कि वेब फॉर्म में आपको चाहिए या MP3 में चाहिए, म्यूजिक में चाहिए या क्या में चाहिए। आपको जो है यहाँ पे जो है म्यूजिक सेलेक्ट करना है, और या MP3 में चाहिए तो MP3 कर दो, वेब चाहिए तो वेब कर दो, और यहाँ पे फाइल का नाम कुछ लिखना चाहते हो तो वो लिख दो। अब मैं इसको नहीं लिखूंगा, मैं इसको मैं छोड़ देता हूँ। और यहाँ पे जो है क्रिएट में मैं क्लिक करूंगा। अब जैसे क्रिएट में क्लिक करूंगा तो मेरा ये क्रिएट हो जाएगा। और ये कहाँ पे आपको खोजने में मिलेगा, तो ध्यान से देखो, वीडियो भी खत्म नहीं हुआ है, आपको बहुत यहाँ से तो प्ले हो जाएगा। लेकिन और एक चीज़ बता दूँ, यहाँ पे बैक करना,
ठीक है, आपको कहीं भी खोजने की ज़रूरत नहीं है, ऐसे बैक कर देना, इसी ऐप में जाना के ये ऐप में, और सबसे स्क्रॉल करके नीचे में जाना, यहाँ पे देखना आउटपुट है। जैसे आप आउटपुट में क्लिक करोगे और क्लिक करने के बाद आपने जो भी यहाँ पे किया रहेगा सब यहाँ पे आपका गैलरी में यहाँ पे सेव हो जाएगा, और वैसे आपका मोबाइल फ़ोन के गैलरी में सेव हो जाएगा, वहाँ से भी जाकर आप कर सकते हो, या फिर ना मिले तो यहाँ से भी कर सकते हो। दोस्तों, अगर आपको हमारी मेहनत पसंद आई तो प्लीज़ इस वीडियो को लाइक कीजिए, चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, हम ऐसे ही मज़ेदार वीडियो बनाते रहते हैं।